क्या हाल चाल है सबके। तो एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि बहुत दफा मुझे फेस करना पड़ता है, लोग पूछते हैं। वो क्वेश्चन ये है कि जी आई एम फीलिंग लॉस्ट, व्हाट शुड आई डू। सबसे पहले तो आपको रीजंस जानना जरूरी है कि क्या रीजंस हैं कि आप लॉस्ट फील करते हैं। मोस्टली देयर आर फोर रीजंस। नंबर वन रीजन ये होता है कि जी आपकी कोई ड्रीम नहीं है, या आपकी ड्रीम थी पूरी नहीं हुई, अब आप डिसअपॉइंटेड हैं। तो बेहतरीन हल ये है कि अगर वो ड्रीम नहीं पूरी हुई तो कम अप विद अ न्यू ड्रीम, कोई नई ड्रीम लेकर आए, कोई नया गोल लेकर आए। नंबर टू बहुत इम्पॉर्टेंट रीज़न है कि हमें ऐसी फीलिंग आती है कि वी आर लॉस्ट, वो है जी वजह के हमारी कोई वैल्यूज़ नहीं होती या हम कन्फ्यूज़ होते हैं अपने वैल्यूज़ के बारे में। तो यू नीड टू हैव एन एंकर इन योर लाइफ। तो आपको पता होना चाहिए कि मेरी क्या वैल्यूज़ हैं, मैं व्हाट डू आई स्टैंड फॉर, एंड देन यू नो फॉलो दैट, स्टिक टू दैट थिंग। नंबर थ्री रीज़न, मीनिंगफुल रिलेशनशिप नहीं होते लोगों के पास, इसलिए दे फील लॉस्ट। So you have to work on the quality of your relationship, not the quantity. Quantity, honestly, in some cases actually drains a person. It has nothing, it cannot help in you in the long run. So work on the quality of relationship. Try to have some relationships who fulfill your emotional needs. This is very important. And last wajah ki hum lost feel karte hain, वो है जी हम अपने पास्ट के साथ हमने पीस नहीं अभी तक किया होता। वी आर स्टिल स्टक इन आवर पास्ट और हम उससे आगे नहीं बढ़ रहे होते। ये एक बहुत बड़ी वजह है कि क्योंकि ये इमोशन ऑफ यू नो फीलिंग लॉस जो है वो बार बार वापस आ रहा होता है। इसका बेहतरीन हल ये है कि यू वर्क ऑन हीलिंग। आप वजह जाने कि जी ये मेरा पास्ट है, मुझे ये परेशान करता है या मुझे दुखी करता है। हैविंग सेड दैट, एक और बात यह है कि वही पास्ट जो है वो आपको आगे सक्सेसफुल होने से भी रोक रहा है। आपको फीलिंग आ रही है कि आप लॉस्ट फील करें, सो यू नीड टू वर्क ऑन दैट। पहले आइडेंटिफाई करें ये इमोशन, ये फीलिंग, इसको एक्नॉलेज करें, एंड देन वर्क टूवर्ड्स इट, ट्राई टू हील। टाइम मुझे नहीं पता कितना लगेगा क्योंकि हर कोई डिफरेंटली हील करता है, बट एटलीस्ट देयर इज़ अ वे टू स्टार्ट, वन स्टेप एट अ टाइम। ठीक है जी, चलें। आई होप इट हेल्प्स। थैंक यू वेरी मच।